मनुष्यों में हिचकी क्यों आती है? कारण और रोचक तथ्य। हिचकी तब आती है जब हमारा डायफ्राम अचानक सिकुड़ जाता है और हमारी वोकल कॉर्ड तेजी से बंद हो जाती है, जिससे हिक जैसी आवाज निकलती है। हिचकी आने के कारण तेजी से खाना या पीना यह डायफ्राम को उत्तेजित कर सकता है। कार्बोनेटेड ड्रिंक्स, सोडा, कोल्ड ड्रिंक, यह पेट में गैस बढ़ाकर हिचकी ला सकता है। बहुत ज्यादा हंसना या बोलना, इससे भी डायफ्राम प्रभावित हो सकता है। मसालेदार खाना, यह नर्व्स को उत्तेजित कर सकता है, जो हिचकी का कारण बनता है। तनाव या उत्तेजना, ज्यादा चिंता करने पर भी हिचकी आ सकती है।